दोस्तों आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखना ज़रा। मैं इस कॉलेज के अंदर जाकर ये पिज़्ज़ा किसी को देने वाला हूँ। ये देखिए, अब मैं जा रहा हूँ, तो मुझे अंदर जाने के लिए कुछ बहाना करना पड़ेगा, तो ऐसे तो जाने नहीं देंगे, इसलिए मुझे यहाँ पे आधार कार्ड दिखाना होगा कि मैं एडमिशन करने आया हूँ। तो एडमिशन करने के बहाने मैं अंदर जा रहा हूँ, तो पहले मैं कोल्ड ड्रिंक पीऊँगा, फिर अंदर जाऊँगा। आप लोग जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो। दोस्तों मैं अंदर किताब पढ़ने के बहाने से गया, लेकिन मुझे पता चला मैं तो यहाँ पढ़ने नहीं, पिज़्ज़ा देने आया हूँ। तो मैं अंदर जाकर पिज़्ज़ा देने वाला हूँ। आप लोग चैनल को जल्दी से